बॉम्बे हाईकोर्ट क्लर्क भर्ती में टाइपिंग एग्जाम को लेकर छात्रों ने गड़बड़ी का आरोप लगाया, जमकर हंगामा काटा। छात्रों का आरोप यह है कि एग्जाम के दौरान कई कंप्यूटर्स, माउस और कीबोर्ड काम नहीं कर रहे थे। कुछ उम्मीदवारों ने बताया कि उनकी स्क्रीन पीली हो गई और 10 मिनट बाद वे एग्जाम से लॉग आउट हो गए, जिसके खिलाफ छात्रों ने प्रदर्शन किया और दोबारा परीक्षा कराने की मांग की। छात्रों के प्रदर्शन में सीजेपी के फाउंडर अभिजीत दीपके भी शामिल हुए। उन्होंने कहा कि कई अभ्यर्थियों को उनकी गलती के बिना ही फेल कर दिया गया। दीपके ने कहा कि री एग्जाम से पहले सिस्टम और सर्वर की जांच की जाए, जबकि पूरे मामले पर बॉम्बे हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार ने कहा है कि दिक्कतों की जांच की जा रही है। कार्रवाई की जानकारी आधिकारिक तौर पर दी जाएगी। अमृतसर पुलिस ने पंजाब में एक बड़ी आतंकी साजिश को नाकाम कर दिया है। पुलिस ने तलाशी और छापेमारी कार्रवाई के दौरान 690 ग्राम की एक आईडी बरामद की और साथ ही एक्शन लिया गया। पुलिस को आईईडी एक काले रंग के मोम से लिपटे पैकेट में बरामद हुई, जिसके जरिए कई पुलिस ठिकानों को निशाना बनाए जाने की योजना थी। आईईडी के साथ इलेक्ट्रॉनिक डेटोनेटर, बैटरी, टाइमर और लोहे का बॉक्स भी मिला है, जिसको बम डिस्पोजल स्क्वाड की मदद से मौके पर ही डीएक्टिवेट कर मामला दर्ज कर लिया गया है। इसके साथ ही अब पुलिस ये पता लगा रही है कि आईईडी कौन और क्यों लेकर आया। इसके साथ ही ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है कि आईईडी लाने का मकसद क्या था। और इसी बीच बड़ी खबर है, युवाओं को लेकर योग गुरु बाबा रामदेव ने चिंता जाहिर की है। बाबा रामदेव ने कहा, खतरे में है देश के युवा। विरोध प्रदर्शनों में युवाओं के इस्तेमाल पर रामदेव ने चिंता जाहिर की है। उन्होंने कहा कि छोटे बच्चों को प्रदर्शनों में नहीं धकेलना चाहिए, पढ़ाई का अवसर मिलना चाहिए उन्हें। उन्होंने इसे वैश्विक स्तर पर रोकने की अपील की। इस समय सबसे बड़ा कोई देश का मुद्दा मानता हूं तो ये कि देश का बचपन कैसे बचे। कुछ लोग देश का बचपन का इस्तेमाल कर रहे हैं आंदोलन में। छोटे बच्चों को आंदोलनों में नहीं धकेलना चाहिए, पूरी दुनिया में कहीं नहीं होता। और इसी बीच बड़ी खबर, बीजेपी संगठन में बड़े फेरबदल की तैयारी है। नई टीम का आज ऐलान हो सकता है। 10 उपाध्यक्ष, 8 महामंत्री हो सकते हैं। युवा, महिला और अनुभवियों को मौका दिया जा सकता है। साथ ही धर्मेंद्र प्रधान को भी बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। साथ ही स्मृति ईरानी, अनुराग ठाकुर भी शामिल हो सकते हैं। कुछ पुराने चेहरे भी यहाँ पर रिपीट किए जा सकते हैं। तो आज इसका ऐलान हो जाएगा। सूत्रों की माने तो आज बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष नितिन नवीन अपनी नई टीम का भी ऐलान कर सकते हैं, जिसमें युवाओं की भावना को सही तरीके से समझा जा सके और उस हिसाब से रणनीति बनाई जा सके। आगामी उत्तर प्रदेश समेत 7 राज्यों को विधानसभा चुनाव में जेएनजी को कैसे साधा जाए। यूपी में करीब 15% जेएनजी वोटर्स हैं, जो कि चुनाव नतीजों को उलटफेर करने का मादा रखते हैं।